हिस्टोरिक मोमेंट्स ने ये साढ़े नाल तुसी शेयर करो आई वी ऑल वुड अप्रीशिएट इट वेरी मच इफ यू ऑल स्टे बैक फॉर दिस लास्ट सेशन प्लीज थैंक यू सो मच बिटवीन अस आर मिस्टर रविंदर सिंह बेदी सन ऑफ कमर मोहिंदर सिंह बेदी हु वाज एन आईएएस ऑफ संगरूर अलोंग हियर बैक ही वाज अ वेरी गुड पोएट एज वेल एज अ फेबुलस पर्सन द पीपल ऑफ संगरूर आर इंडेब्टेड टू हिज कंट्रीब्यूशंस सो लाइक आई विल कॉल अपॉन मिस्टर बेदी for audiovisual discussions on the life and writings of Mr. Bedi. At the IAS of Sangrur, I think in 1959, जब मेरे फादर तो एक अंकसन जब तो बाद पहली बार आया, सिंधिया साहब भी मेरी काइंडनेस है कि सगुर वाले बंदे अलग भी होना नहीं रख रहे नहीं यार तो I am very happy to be here. I have met a lot of friends. Who friends of families, friends the many cases of them because ये बंदा के जब आपने जा 60 साल आए हुए तो friendship तो नहीं नहीं हैगी but साढे family connections साढे कई बंदे नाले थे हैगे ने and I'm very happy to be here and I'm sorry कि साढा program बड़ा late हो गया हैगा but we'll make a very short presentation with this the short presentation will be made by my cousin ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੇਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਦਰ ਵੀ ਅੰਦਰ ਇਸ ਏਰੀਏ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਸੀ ਕਵਰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੇਦੀ ਹੀ ਵਾਜ ਆਲਸੋ ਦ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਆਫ ਦ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਵਿਚ ਕਵਰਸ ਦਿਸ ਏਰੀਆ ਐਂਡ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਪਲੀਜ਼ ਪ੍ਰੋਸੀਡ ਵਿਦ ਦ ਮੈਟਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਗੁੱਡ ਈਵਨਿੰਗ ਲੇਡੀਜ਼ ਐਂਡ ਜੈਂਟਲਮੈਨ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮੇਜਰ ਆਰ ਐਸ ਬੇਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਵਰ ਮਹਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬੇਦੀ ਸਾਹਿਬ ਸਹਿਰ ਦਾ ਸਕਾ ਨੈਫਿਊ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਬ੍ਰਦਰ ਸਨ ਔਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਸਮਝਦੇ ਸਨ ਮੈਨੂੰ ਸਾਡੇ ਫੈਮਿਲੀ ਵਿੱਚ ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਦਾ ਬੜਾ ਲਿਹਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਸੰਗਰੂਰ ਜਾ ਕੇ ਕੁਛ ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਛ ਕਹੋ ਅਤੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਮੀਲ ਕਰਨੀ ਪਈ ਲੇਕਿਨ ਦ ਲਾਈਟਸ ਐਟ ਡਿਸਾਈਡ ਇਟਸ ਐਨ ਓਨਰ ਐਂਡ ਅ ਪ੍ਰਿਵਿਲੇਜ ਫੋਰ ਮੀ ਟੂ ਰਿਪ੍ਰਜੈਂਟ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਅਲੋਂਗ ਵਿਦ ਮਾਈ elder cousins, one is sitting in the audience, and to say a few things about Kamar Saab and his links with Sangrur. Before that, Sipya Saab, many congratulations for organizing this wonderful event as a part of the heritage of this city and the district. And in a manner of speaking, it's very befitting that you have thought it fit to remember someone who loved this place and who was closely connected with its administration and its cultural heritage. So he was very much a part of the heritage of Sangrur. So many thanks for doing that. We are, as a family, greatly honored and privileged that you have thought of doing so, and I'm particularly grateful to all of you ke ye raat ho chuki hai par tusi hune vi baithe ho te bahut bahut meharbani main koshish karanga ki jinna inu short rakh sakha short rakh aaj sveere Sardar Saab mere khayal Sardar Veer Davinder Singh ji ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਬਾਊਟ ਮੋਂਟੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਮੋਂਟੋ ਜੀ ਦੇ ਕਾਮਨ ਫੀਚਰਸ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਲਕੀਰ ਪੈ ਗਈ ਅਤੇ ਮੁਲਕ
तकसीम हो गया, लेकिन मोंटो साहब तकसीम और लकीर और मोंटो साहब ने तकसीम नहीं कर सके। दूसरी कि जो उन्होंने रेलिवेंस तद सी वो अज भी रेलिवेंस है। ये दोनों गल् अगर तुम कंवर महेंद्र सिंह बेदी की लाइफ देखो तो ये दोनों गल् उन्होंने इक्वली अपलाई कर दिया। पहला कि पार्टीशन हो गई, लेकिन वो लकीर जड़ी सी वो तकसीम जड़ी हुई वो उन्होंने तकसीम नहीं कर सकी सारी जिंदगी। और दूसरी जो उन्होंने उस वेले रेलिवेंट सी उन्होंने पोएट्री की उन्होंने शख्सियत की वो आज उतनी ही रेलिवेंट है। और ऐसे मैं जब उन्होंने कुछ नज़मां पढ़ांगा तो ऐसे रोशनी पाऊंगा। कंवर महेंद्र सिंह बेदी का जन्म मनकुमरी विच होया 1908 विच। मेरा भी जन्म उत्थे ही दा है, उसी घर विच मनकुमरी पाकिस्तान विच अजकल। और 1984 विच ओ ही पास ऑन। उन्होंने सीने कैम्ब्रिज फ्रॉम चीफ्स कॉलेज लाहौर की और उस तो बाद अपनी ग्रेजुएशन फ्रॉम गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर एंड इमीडिएटली जॉइन द सिविल सर्विसेज। हु वॉज कंवर महेंद्र सिंह बेदी? वॉज ही ए पोइट? वॉज ही एन एडमिनिस्ट्रेटर? और वॉज ही ए स्पोर्ट्स पर्सन? ही वॉज ऑल ऑफ दिस। इन द फील्ड ऑफ स्पोर्ट्स ही लव्ड एनी मैनर ऑफ स्पोर्ट कंप्लीट स्पेक्ट्रम एंड ही वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ द इंडियन रेसलिंग फेडरेशन। ही वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ पंजाब बॉक्सिंग एसोसिएशन। He was the president of the Chess Association of Delhi. Spectrum, kithe boxing, kushti, kithe chess. And most of all, khas karke jehde purane apne us waqt te buzurg itthe maujood ne, unhan nu yaad hoega ke oh outdoors vich kinna time spent karde san in the form of falconry, in the form of shikar. Aajkal it is not politically correct to mention these things, but those were the times, and this only shows the vast field of his interests in the sporting arena. Then you come to administration. He served in three districts as the district magistrate, deputy commissioner. Gurgaon was the first in the very early 50s. Followed by Sangrur in 58 to 62, I think, and then finally in Karnal. Each of these places, he left an indelible mark. He endeared himself to the public. He made himself available at all times. किसी वक्त भी उन्हें अगर दफ्तर कोई जाना सी तो एक हजूम उत्थे हमेशा मौजूद सी। किसी नू हर एक नू कोई ना कोई मदद की जरूरत सी, किसी नू काम की जरूरत सी, किसी नू सिफारिश की जरूरत सी, लेकिन उन्होंने बूहे तो कोई भी उन्होंने मिलन तो बगैर मुड़ता नहीं सी। सो दैट वॉज द काइंड ऑफ पर्सन ही वॉज हु वॉज ऑलवेज एक्सेसिबल टू द पब्लिक एंड समवन एप्टली a person who was posted as a superintendent of police on his first posting in the district recently wrote an article which is very aptly termed man of the classes and masses. It was published in the Tribune some time ago, aptly described a man of the masses and a man of the classes. That was again his spectrum of his personality. Always remained connected with the people through the various events that he organized in Sangrur, as the old timers would remember, in terms of cultural shows, in terms of kavi sammelans, in terms of mushairas, in terms of visits by the top Bollywood stars of the time, Rafi's frequent visits, singing in the Ranveer Club,
through the night. And this is how he connected with the people of Sangrur. Then, as a literary figure and a scholar and a poet, उस मुकाम तक पहुंचन दा जड़ा होना जड़ा उन्हें उन्होंने रस्ते अख्तियार किए. अगर असी उन्हें रस्ते ते थोड़ा चलिए तो उन्होंने कुछ रोशनी इस सब्जेक्ट ते पाई जाएगी कि वो लव ऑफ उर्दू उन्होंने किस तरह होया और किस तरह उस मुकाम ते वो पहुंचे. पार्टीशन तो पहला ही ड्यूरिंग हिज स्टूडेंट डेज Urdu had caught his imagination. And he not only became a scholar in the language, but he also did a lot of research in Urdu, Farsi, and in fact in Islam. Lekin jehdi ohna di ability and shauk jehda ohna nu likhan da pya, that happened later in life. He got posted in Delhi during the war, and he was made in charge of the war front. And his job was to create a feeling, a spirit of cooperative, a spirit amongst the masses to motivate them towards the war effort. In doing so, he employed a lot of novel methods, just like symposiums, just like street corner theatrical groups, just like radio programs, just like kavi sammelans, mushairas, very popular sports like titran di ladai, te murghiyan di ladai, vagera vagera vagera. Oh, again, thoda ja politically incorrect ho gaya aajkal, but those days, that was what drew the masses into this arena for which he was responsible. Adda Chandni Chowk aaya hunda si jadon ke eh events hunde si. As duran ohna da he came in contact with a lot of top scholars, poets in Urdu, Hindi, other languages. And his love of Urdu and poetry blossomed during this period. And he came into contact and had lasting relationships with people like Abdul Kalam Azad and Pandit Nehru and others. At the same time, he was appointed as the vice chairman for the Bureau of Promotion of Urdu. About the same time, he became the vice chairman of the Delhi Urdu Academy and the chairman of the Mushaira Committee of the Urdu Academy, which he held till his passing on. He was also the vice chairman of the Ghalib Academy. Ek Sikh waste to have held posts which are totally related to Urdu is, I think, is something worth quoting. Not everyone could have done that, but Kamal Mahendra Singh Bedi had the capability of holding all these posts. And that's the time he became the soul of every cultural event, particularly related to Urdu and Shaira. And that is the time that his talent of writing in Urdu really blossomed. Before I selected a few nazms of his. Tusi ijazat doge te main zarur padhanga agar waqt ज्यादा नहीं हो गया. लेकिन उस तो पहला उन्होंने कुछ होर शख्सियत के बारे कुछ जरा उन्होंने लाइट हार्टेडनेस उन्होंने सेंस ऑफ ह्यूमर के बारे कुछ मैं तुम्हें दसना चाहूंगा.
उन्होंने कोर्ट विच यह हकीकी वाक्य है, हकीकी वाक्य उन्होंने कोर्ट विच एक मुलजिम पेश होया चोरी का इल्जाम से ते पेश होया ते कमर साहब ने पूछा भाई तू करना की है। उन्हें कहा जी कि मैं ते शायर ते उन्हें कहा भाई इन्हू रिहा कर दो, ये तो शायर है लोगों की शायरी चोरी करेगा इन्हें होर कुछ चोरी कर दिया होर कुछ चोरी नहीं कर सकता शायरी चोरी कर सकता इन छोड़ दो। जेड़े असी क्लैरिक्स ने साडे जिस किसी भी मजहब के हो किसी भी दीन के होना कमर साहब बहुत पसंद नहीं सन करते ते कई उन्होंने शेर लिखे कई कॉम्पोजिशन लिखिया जेड़ा कि क्रिटिकल ऑफ आर क्लैरिकल क्लास बिकॉज दे वर गोइंग इन डायरेक्शंस विच वाज एलियन टू हिज थॉट एंड एंड आई डू रिकॉल वन एंड मैं तुम्हें सुनाना वायस जाहिद शेख ब्राह्मण ये सारे प्रीस्टली क्लास होंगे ने ते उन्हें कहा कि सजदा हो या तस्बीह हो या वो रोजे के नमाज हर चीज में हूरों की अदा देखता है, सजदा हो तस्बीह हो या हो रोजे की नमाज हर चीज में हूरों की अदा देखता है। हम देख के वायस को यही कहते हैं कि सावन का जो अंधा है हरा देखता है। लोक पॉइंटेड रेफरेंस टू व्हाट आर क्लेरिकल क्लास एंड ही रोट मेनी ऑफ दीस बट आई जस्ट देयर इज नॉट मच टाइम सो आई जस्ट थॉट आई विल recite one. एक महफिल सी जिस विच के 90% लोग मुसलमान सन ते उत्थे वो जदों तकरीर कर रहे सन ते क्या कि भई मुहावरे जो हैं वो सदियों में किसी जुबान की निचोड़ बन के और उस तजुर्बे से मुहावरे बनते हैं और फिर इस्तेमाल में आते हैं। तो उर्दू में भी मुहावरे हैं तो अब मैं अगर वो मुहावरे अपने एक सिख कौम में जाके सुनाऊं तो शायद मेरे को कुफर का फतवा दिया जाएगा। तो मसलन कल रात मैं क्लब रमीक खेलने गया और वहां मेरी हजामत हो गई। अब सिखों की हजामत हुई तो फिर तो कुफर तो है ही। कल रात मैं रमीक खेलने गया तो मेरी हजामत हो गई, ये मुहावरा है। दूसरा सिर मंडोते ओले पड़ गए, ये भी मुहावरा है। तीसरा मेरे से पता नहीं क्या हरकत हो गई कि घर वालों ने मेरा हुक्का पानी बंद कर दिया। तो ये उनकी लाइट हार्टेडनेस की तरफ से था और फिर उन्होंने कहा इसके बावजूद उर्दू से मेरे को बेहद मोहब्बत है और वो हकीकत थी। और वो कहते थे कि ये जुबान जो है ये तो आबे हयात भी के आई है। और वाकई एज अ पर्सन ही वॉज वन ऑफ द मोस्ट जेन्युइन सेक्युलर थिंकिंग पर्सन। मुश्किल है ऐसे शख्स ढूंढने। आजकल की जो सेक्युलर जो सूडो सेक्युलरिज्म की नुमाइश होती है उस किस्म के नहीं, वो फुली सेक्युलर इन हिज थिंकिंग एंड हिज डीड्स एंड दिस ही वॉज एज पर्हैप्स द ओल्ड पीपल वुड नो ही वाज 16th डायरेक्टली डिसेंडेंट 16th जनरेशन ऑफ गुरु नानक एंड ही हैड एक्चुअली इम्बाइब्ड गुरु नानक फिलोसफी एंड थिंकिंग एंड इट रैन डीप विद इन हिज वेंस। रग रग पे ये उनकी जो प्रिंसिपल्स थी वो उस उन्होंने इम्बाइब की थी। मसलन गुरु नानक ने कहा था कि भाई
Religion does not consist only of mere words. Those who recognize others as equal are religious. Those who recognize all others as equal are religious. And the second, Ek Omkar, the fatherhood God of God and the brotherhood of man. ये जो जी गुरु नानक जी की फिलोसफी सी बेदी साहब कंवर साहब विच बिल्कुल भरी हुई सी और उन्होंने जड़ी नज़मां और इस मजमून से उन्होंने कई नज़मां लिखिया वक्तन फवक्तन और मैं एक दो तुहानू सुनावांगा जे रोशनी इस ते पानी है। ऐसी करके जिसनों असी गंगा जमनी तहजीब कहने हैं अजकल तो ये मेरे ख्याल लोगों को पता ही नहीं कि गंगा जमनी तहजीब की होंगी है लेकिन उस तहजीब के वो एक परवरदा सन और एक अमीर मने जाते सन और उन्होंने पोएट्री विच रेजोनेट करती है और गुरु नानक की फिलोसफी और द सेकुलरिज्म इंटर कम्यूनल रिलेशंस इंडो पाक रिलेशंस ही वाज पैशनेट अबाउट दीज थीम्स एंड ही रोट मेनी अनदर एंड I will, with your permission now, read out as quickly as possible some of these nazms. The first one I will read on what brought in his perception, the way he perceived it as a poet, what brought Guru Nanak onto this earth. The peshe khidmat hai. Ek jisme natwa इतनी वबाओं का हुजूम एक चिरागे सुबह और इतनी हवाओं का हुजूम मंजिले गुम और इतने रहनुमाओं का हुजूम इतकादे खाम और इतने खुदाओं का हुजूम कश्मकश में अपने ही माबत से शर्माता हुआ आदमी फिरता था दर दर ठोकरे खाता हुआ हक को होती थी हर एक मैदान में बातिल से शिकस्त सर निगू सर दर गरेबान सर बसर थे जबरदस्त फन था एक मतलब बरारी लोग थे मतलब परस्त इस कदर बिगड़ा हुआ था जिंदगी का बंदोबस्त हामिये जोरो सितम हर तरह माला माल थे जिसकी लाठी थी उसी की बेंच थी ये हाल थे क्या खुदा का खौफ कैसा जज्बे हुबे वतन बरसरे पैकर थे आपस में शेख व ब्राह्मण बागबान जो थे वह खुद थे महवे तखरीब चमन अलगरज बिगड़ी हुई थी अंजुमन के अंजुमन मजहबे इंसानियत का पासवां कोई ना था कारवां लाखों थे मगर कारवां मेरे कारवां कोई ना था कारवां लाखों थे मेरे कारवां कोई ना था रूहे इंसान ने खुदा के सामने फरियाद की जो जमीन पर हो रहा था सब बयान रुदाद की और कहा हद हो चुकी है कुफ्र की इरशाद की एक दुनिया मुंतजिर है आपके इरशाद की तब ये फरमाया खुदा ने सबको समझाऊंगा मैं आदमी का रूप धारण करके खुद आऊंगा मैं इस तरह आखिर हुआ नानक का दुनिया में जहूर फर्श तलंडी पे उतरा अर्श से रबे वफूर उठ गया जुल्मत का डेरा बढ़ा हर सिमत नूर मुनब्बे अनवार से फैली शुआएं दूर दूर नयारे तामा ने आलम में उजाला कर दिया आदमी ने आदमी का बोल बाला कर दिया दैट इज हाउ वी परसीव नानक टू कम इन दिस वर्ल्ड नाउ वन ऑफ हिज बिगेस्ट टैलेंट्स वाज के वो जो भी कंपोज करते सन वो हस पे मौका यानी मौका देख के की इवेंट देखी और फटाफट उन्हें अपनी नज़म लिख छड़नी या गज़ल लिख छड़नी ते
इस तरह एक जदों शिमला 1970 वन दी वॉर खत्म हो चुकी सी ते शिमला एग्रीमेंट हो चुकी सी और उते दस्तखत हो चुके सी और लगदा सी कि शायद हुन एक ताज़ी हवा चलेगी, लगदा सी कि शायद हिंद पाकिस्तान का जो रिश्ता है वो हुन कायम रहेगा, लगदा सी कि शायद इस तो बाद जंग नहीं होएगा। तो उस तो बाद एक मुसलहती कॉन्फ्रेंस हुई दिल्ली में जिस विच के पाकिस्तान और हिंदुस्तान के नुमाइंदे आए और उस मौके वास्ते उन्होंने ये नज़म लिखी और जैसा मैंने कहा बिल्कुल मौका देख के और नवी नवी ताज़ी ताज़ी डेमोक्रेसी इस्टैबलिश हो गई सी पाकिस्तान में और लगता सी कि शायद माहौल हम बदल जाए। फिर चले बादे बहारी, फिर चले बादे मुराद, सहने गुलशन में रवा हो फिर सबाए इत्तहाद, कुल्फतें सब दूर हों मिट जाएं सब रंजो ताजाद, खैर से उनको हो फिर सब फितनो फिस्को फसाद, सुए मंजिल रह रवाने तेज गाम आए तो हैं, सुबह के भूले जो थे वक्त शाम आए तो हैं, गैर के दिल का कहा हो जाए अच्छा तो न था, ना रवा जो हो रवा हो जाए अच्छा तो न था, भाई से भाई जुदा हो जाए अच्छा तो न था, गोश्त नाखून से जुदा हो जाए अच्छा तो न था, खैर जो कुछ भी हुआ लेकिन बसंत फूल को तपाक, आ मिले अब सीना चाकाने चमन से सीना चाक, खदशाएं सयाद बाकी हों न अब खौफे खिजा, अब रहे हमवार पे चलने, अब राहें हमवार पे चलने लगे ये कारवां, आओ हम मिलकर बने एक दूसरे के पासवां, हम पे हो साया फिक्न चिश्ती यहां नानक वहां, साहेब किदार हम हों हम साहेब ईमान हम, आओ दिखलाने के हैं दो कलब यक जान हम, कौसर और गंगा से पी के बादे इरफान का जाम, आओ इस दुनिया को दे डालें मोहब्बत का पयाम, हो यही अपना वतीरा हो यही तर्ज कलाम, बा मुसलमान अल्लाह अल्लाह बा ब्राह्मण राम राम, दिल जो मिल जाए तो क्या है तो क्या हाजत तपंग और तीर की, खुदा ही खुद ही खुद गुत्थी सुलगती जाएगी कश्मीर की, शेख सी बातें करें कुरान की रहमान की और पंडित दास्ता छेड़ा करें भगवान की, साहिब ईमान नुमाइश क्यों करें ईमान की, आओ हम इंसान हैं बातें करें इंसान की। कुछ अली कुछ अहमद मुख्तार की बातें करें, आओ हम नानक की कृष्ण भगवान की बातें करें, उनकी बातों से सवर जाएगा हर हाले सुकून, उनकी बातों से मिलेगा कलब से कलब को सूजे दरूं, रूह को बालदगी मिल जाएगी दिल को सुकून, उनकी बातों से मिले और क्या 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 कहूं, आओ हम सब मिलके पी लें उनकी शीरी जाम से, दावरे महाशर भी बख्शेगा उन्हीं के नाम से, डेमोक्रेसी है खुदा की देन ये जमहूरियत की बंदोबस्त, इस अवामी दौर में अब कोई बाला है न बस, यूं तो कहने को कहें जो चाहें ये मतलब परस्त, लफ्ज पे मायना है लेकिन आजकल फतह ओ शिकस्त, जंग करना और डर हकीकत साई न हासिल है आज ला हासिल है आज, यह न रहबर है न ज्यादा है न ये मंजिल है आज, जंग हम कहते हैं जिसे वो खुदा की मार है, जंग हर तरह बेसूद है बेकार है, हारने वाले को ये सच बाई से आजार है, जीतने वाले को भी इसमें सरासर हार है, दोस्त दुश्मन सबसे बेगाना बना देती है जंग, मुल्क या क्या चीज तहजीबें मिटा देती है जंग, जंग करनी है करें हम मिलके बेकारी से जंग, बुक्स से
कीने से, नफरत से, दिल आजारी से जंग, कहर से, सैलाब से, तूफान से, बीमारी से जंग, भूख से, इफलास से, गुर्बत से, नादारी से जंग, पूछना होगा ये मुझको हिंद पाकिस्तान से, पेट भूखों का भरेंगे जंग के समान से। आओ दिल से दूर करते हैं हम शरारे इंतकाम, आओ हम मिलकर मोहब्बत को करें एक रस्म आम, रह सकें अमन और सुकून से, शाद हो अपने आवाम, ऐ सफीराने करम पहुंचे तुझे मेरा सलाम, हालो मुस्तकबिल हो अपना ताबेदार और ताबनाक, जिंदा और पाइंदाबाद ए सरजमीन हिंद पाक। तो एक और है, अगर आई कैन फिनिश इसमें इस ये नज़म लिखी थी उन्होंने, एक इस्लामी कॉन्फ्रेंस हुई दिल्ली में जिसमें कि उनको भी बुलाया गया, लेकिन इस पे एतराज हुआ पाकिस्तान में भी और हिंदुस्तान में भी कि भाई वो तो गैर मुसलमान है, मुसलमान नहीं है, तो इस्लामी कॉन्फ्रेंस में उनका क्या काम। खैर उनको बुलाया गया, वो गए, लेकिन ये बात उनके कानों तक पहुंच चुकी थी और जाहिर है कि उनको बुरा लगा, लेकिन बैठ के उन्होंने ये नज़म लिखी उसी वक्त और फिर उस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने पेश की। इसके दो हिस्से हैं, एक तो पाकिस्तान को टारगेट करता है जो सोच थी उनकी, दूसरा उनको कि जिन्होंने कहा कि भाई ये तो गैर मुसलमान है, इनका यहाँ क्या काम। तो मैं पहला जो हिस्सा है वो मैं नहीं पढ़ूंगा, दूसरा हिस्सा मैं पढ़ देता हूँ। दोनों पढ़ता हूँ। मोंटो दी गैलेस्टिच, लाख चाहा था कि ऐसे में भी खामोश ना हो, बेनियाज़े अस्ते चश्म लब उपकोश रहूं, आधे दर गुजर जून फरामोश रहूं, लेकिन अफसोस कि अब जब्ते का यारा ना रहा, साफ कोई के सिवा कोई भी चारा ना रहा। सबसे पहले तुझे कहना है कि ऐ पाकिस्तान, तेरी धरती ने मुझे जन्म दिया, मैं कुर्बान, मैं बही ख्वा तेरा हूं, मुझे बद ख्वा न जान, मैं अगर तेरा बुरा मांगू तो कट जाए जुबान। तुझमें मैं नगमा सरा था, तू चमन था मेरा, किस तरह तुझको भूल दूं, तू वतन था मेरा, मुझको प्यारे हैं दिलो जान से सिवा तेरे आवाम, उनकी हिम्मत में शुजात में नहीं कोई कलाम, वो फलें फूलें हंसें रहें शाद मदाम, उनकी खिदमत में बसत अजो सलाम और ये पयाम, हर गली ऊंचे में हर पीरो जमान तक पहुंचे, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे, उनसे कुछ बुक्स न कीना न कदूरत है मुझे, उनसे कुछ रंज न वहशत है न नफरत है मुझे, उनसे सच कहता हूं मैं अब भी मोहब्बत है मुझे, हाँ मगर उनकी हुकूमत से शिकायत है मुझे, उनको कीने न कदूरत ने ही बर्बाद किया, उनको खुद अपनी हुकूमत ने ही बर्बाद किया। फिर उन पे इशारा जो कहते थे कि भाई ये तो मुसलमान नहीं, इनका क्या काम, तो ये बहुत गहरी, आप पसंद करेंगे इसको। उनसे कहा, हम किसी दीन से हों, साहेबे किरदार तो हैं, हम सना ख्वाने शाहे हैदरे कर्रार तो हैं, नाम लेवा हैं मोहम्मद के परस्तार तो हैं, यानी मजबूर पाए अहमद मुख्तार तो हैं, इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पे इजारा तो नहीं, इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पे इजारा। तो ये उनको उनकी तरफ फिर वो कहते हैं कि मेरी नजरों में तो इस्लाम मोहब्बत का है नाम, अमन का, आश्ती का, मेहरो मुरब्बत का है नाम,
कदर का, इखलास का, अखुवत का है नाम, तख्तेदार पे भी हक और सदाकत का है नाम। मेरा इस्लाम नकू नाम है पर नाम नहीं, बात इतनी है कि अब ये आम इस्लाम नहीं। और फिर वो उन मुसलमानों को कहते हैं कि मुसलमान होने का मतलब क्या है, सीखो, हो मुसलमान तो रिवायत कुहू याद करो, खैर अहमद मुरसल के चलन याद करो, खिदमत खुल्क व उनकी लगन याद करो, मंजिल कुर्ब बलां दारो रसन याद करो, बस की दुश्वार है हर काम का आसान होना, सख्त मुश्किल है मगर मर्दे मुसलमान होना। अब मैं फिर तुझसे मुखातिब हूं कि ए पाकिस्तान, तेरी धरती ने मुझे जन्म दिया, मैं कुर्बान, मैं भाई ख्वाह हूं तेरा, मुझे बद ख्वाह न जान, दोस्त दुश्मन में दुआ है कि तुझे हो पहचान, इसलिए तुमसे कहता हूं कि हम साये हो और हम साये भी ऐसे हो कि मां जाए हो। सो हाउ वुड संगरूर रिमेंबर हिम? वुड संगरूर रिमेंबर हिम as a sports person for all the cultural events that he for all the sporting events that he organized in the district? Would they remember him as an administrator, a man who was always available to the people at large, a man of the masses, a man of the classes? Would they remember him as a poet for all the mushairas that he organized here while he was here? My own impression is that they would remember him for all of that. And more than that, I think they would remember his shaksiyat. They would remember his friendly disposition. They would remember his warm-heartedness. They would remember his accessibility. They would remember his willingness to help all and sundry. They would remember the numerous events that he organized with the Bollywood stars and with Rafi singing at the Ranveer Club through the night with his mellifluous and his melodious voice. They would remember all of that. And how would he have liked to be remembered? I can only quote what he said, and before I quote, I would, in my view, I would think that he would like to be remembered as a symbol of compassionate humanism. That is how Kamal Mahendra Singh Bedi would like to be remembered. And in ending, I have to quote how else he would like to be remembered. A couplet written by him, which said, "Na Hindu, न मुसलमान, न सिख, न ईसाई बनो, न हिंदू, न मुसलमान, न सिख, न ईसाई बनो, तेरा ईमान कहता है कि इंसान तुम इंसान बनो, तेरा ईमान कहता है कि तुम इंसान बनो। सो दैट वॉज कमल महेंद्र सिंह बेदी थ्रू एंड थ्रू, ए टोटल सेक्युलरिस्ट, ए पर्सन हु बिलीव्ड इन द ब्रदरहुड ऑफ मैन, द फादरहुड ऑफ गॉड, ए पर्सन whose heart was as pure as gold, a person who lived his life to the fullest. And that is how I hope that Sangroor would remember him. Thank you very much for being patient and remaining here this long. I am done. And we would like to thank Bedi sahab for the wonderful moments that he shared about his uncle. We would like to assure the family that Sangroor has not forgotten them. Sangroor will not forget Kamal sahab. I was a 7 or an 8 year old child, and we still remember him coming home and the laughter filled atmosphere at our homes, and that was the reason that we especially thought of inviting and calling you for this inaugural of our fest. I'd also like to share with you that when he was transferred from Sangroor,
ਇੱਥੋਂ ਲੋਕ ਚੰਨੋ ਤੱਕ ਜਾ ਕੇ ਬਾਰਡਰ ਤੱਕ ਜਾ ਕੇ ਟਰੈਕਟਰ ਟਰਾਲੀਆਂ ਨਾਲ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਜਾ ਕੇ ਵਿਦਾਈ ਕਰਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਵੈਨ ਹੀ ਲੈਫਟ ਫਰੋਮ ਹੇਅਰ ਐਜ਼ ਅ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਮਾਨ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਸੋ ਸੰਗਰੂਰ ਵਿਲ ਆਲਵੇਜ਼ ਰਿਮੈਂਬਰ ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਫੋਰ ਮੈਨੀ ਐਸਪੈਕਟਸ, ਬਟ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਹੀ ਵਾਸ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਲਿਵ ਔਨ ਇਨ ਆਰ ਲਾਈਫ ਇਨ ਆਰ ਮਾਈਂਡਸ ਐਂਡ ਥੋਟਸ। ਦੇ ਹੈਵ ਬੀਨ ਵੈਰੀ ਕਾਇੰਡ ਦ ਫੈਮਿਲੀ ਕਰਮਜੀਤ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਐਂਡ ਰਵਿੰਦਰ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ 100 ਕਿਤਾਬਾਂ ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਉਰਦੂ ਟੂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪੰਜਾਬੀ ਉਹ ਕਾਊਂਟਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪਈਆਂ ਨੇ। ਆਈ ਵੁੱਡ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆਲ ਆਫ ਯੂ ਟੂ ਪਲੀਜ਼ ਟੇਕ ਅ ਕਾਪੀ ਹੋਮ, ਇਟ ਇਜ਼ ਫੋਰ ਸੰਗਰੂਰ, ਐਂਡ ਵਿਦ ਰੀਡਿੰਗ ਹਿਮ ਅਗੇਨ ਆਈ ਥਿੰਕ ਵੀ ਵਿਲ ਕੀਪ ਰਿਮੈਂਬਰਿੰਗ ਹਿਮ ਇਨ ਟਾਈਮ ਟੂ ਕਮ। ਐਂਡ ਯੂ ਹੈਵ ਬੀਨ ਅ ਵੰਡਰਫੁਲ ਆਡੀਅੰਸ, ਵੀ ਆਰ ਆਲਸੋ ਗ੍ਰੇਟਫੁਲ, ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਂਡ ਗੁੱਡ ਨਾਈਟ।